नहीं देता क्या तू? तो जैसे कि हम लोगों का चिकन रेडी हो चुका है, आप इसका पीस देख लो। मसाला काफी अच्छी तरीके से इसके अंदर बना के आप लोगों को ट्राई करके दिखाता हूँ कि इसका स्वाद कैसा है। ठीक है, हम लोगों ने इसको इसलिए बनाया कि हम लोग इसको यूज करेंगे पूरी फैमिली के साथ खाने के लिए, इसलिए मैं इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा किया हुआ है। ठीक है, इसको डाल देते हैं। तो मैं आप लोगों को ट्राई करके ये मैं इसका एक बड़ा सा पीस निकालूंगा। देखने में तो काफी टेस्टी लग रहा है मुझे। बहुत ही बेस्ट बना है। इसका रिव्यू करने, इसको दिखाना, इसको बताना मतलब सबसे बेस्ट था। अगर इसका रेसिपी आपको भी पसंद है तो मैं चाहूंगा कि आप लोग भी इस वीडियो को देखो ध्यान से और आप भी अपने घर में ट्राई करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, ये आपका काम है। बेस्ट ऑफ लक।